हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माई न्यू ब्लॉग एंड गुड मॉर्निंग एज वेल। अब कहोगे कल क्यों नहीं ब्लॉग बनाया? सेम इशू वही चल रहा है आजकल मेरे फ़ोन के साथ। पता नहीं क्या होता है, कभी दिखा देगा फुल हो गया और कभी दिखा देगा अगले दिन कि हाँ फिर से उसमें स्टोरेज आ गई है, 70 अवेलेबल है, और कभी दिखाता है 27 कंप्लीट है। इसका कुछ समझ नहीं आता सी। और आज सोच रहा हूँ अलमारी क्लीन कर लूँ। पता है क्यों? बताता हूँ। देख रहे हो, हाँ ये रीज़न है अलमारी को क्लीन करने का। दे दो चाय। देखा, चाय का वो भी आ गया। चलो चाय पीते हैं, चाय पी के निपटते हैं पहले। यार लिटरली सेइंग, मेरी तबीयत की बैंड बजी हुई है। मुझे कोल्ड भी हो रहा है, कफ भी हो रहा है, ठीक है, और मुझे वायरल भी हो रहा है, और बॉडी मुझे टूटी टूटी लग रही है। बहुत इरिटेशन फ्रस्ट्रेशन सी लगती है जब आपकी बॉडी टूटी टूटी लगती है और आपको फीवर होता है, कोल्ड होता है, कफ होता है। मुझे बहुत इरिटेशन सी हो रही है। क्या बोलूँ, ऐसे लग रहा है सोता रहूँ। और कल थोड़ा गलत सो गया, दर्द हो रहा है, तो बॉडी से ऐसे भाप निकल रही है जैसे कुछ सेक लूँ। जोक्स अपार्ट, तो बस यही चल रहा है अभी। मिलता हूँ आपसे थोड़ी देर में, देखता हूँ क्या खाता हूँ आज। तबीयत तो यार और ख़राब हो रही है मेरी। मुझे फीवर ज़्यादा ही हो रहा है। दवाई मैं खाता नहीं हूँ। मम्मी ने बना के दिया है। ये क्या है? ये है बेसन का पराठा। बहुत टेस्टी होता है। मम्मी का ये बेसन अच्छा होता है गले के लिए। तो ये खा ले, तला वाला क्यों खाएगा, मत खा। तो मैं ये खाता हूँ। मिलता हूँ आपसे थोड़ी देर में, जब भी पॉसिबल होता है। यार मैंने खा तो लिया था बेसन का चीला, और अब दवाई के लिए मैंने चाय ली है। दवाई तो मैंने खा ली है, डोलो खा ली। अब एक और चीज़ दिखाऊँ, देखो। अब आप सोचो, पंखा ही चल रहा है बस, ठीक है, और मेरे को इतनी ठंड लग रही है। मम्मी चिल्लाने लगे, पंखा तो चला, एसी चला। मैंने कहा मम्मी को ठंड लग रही है, तो मम्मी ने कहा चादर ले ले। मैंने चादर ले रखी है, वो चाय पी रहा हूँ। मिलता हूँ आपसे थोड़ी देर में, बताता हूँ कैसी है फिर तबीयत में यार कोई भी सुधार नहीं आया है। हेडेक मेरा फुल हो रहा है, ठीक है। बस मन कर रहा है चाय पीते रहो या लेट जाओ, बट पूरा दिन लेटने का भी मन नहीं करता यार। देखो मेरी चाय, बहुत इरिटेटेड फ्रस्ट्रेटेड सा लगता है यार। बैठा हुआ था, मैच देख रहा था, इंडिया जिम्बाब्वे का बोरिंग सा मैच। चलो यार चाय पी लेते, फिर सोच रहा हूँ नीचे चला जाऊँ थोड़ी देर के लिए टहलने। देखता हूँ हिम्मत होती है तो। क्या दिया है खाना? आपको ना एक चीज़ बताता हूँ बहुत बढ़िया। अभी देखो कौन आया, अभी पहले मिलवा दो आप। देखो कौन आया। और भाई क्या हाल चाल? स्कूल भूल जा रहा है? अभी ये चीज़ कुछ बताएगा भाई। पार्टी करते हैं बंदा डेली डेली। इसके दोस्त 500-1000 रुपये लेकर आते। सोचो आज 1000 रुपये। आज 1000 रुपये थे। क्या क्या खाया तेरा, बताओ हमारे ऑडियंस को। स्प्रिंग रोल, चिल्ली पोटैटो, मंचूरियन और मोमोज, बस। और चिप्स विप्स, कुरकुरे। हाँ, कोल्ड ड्रिंक नहीं थी, पीने को क्या था? कोल्ड ड्रिंक, आइसक्रीम 2 बार खाई है हमने। और तभी मोटा हो रहा है छोटू पेटू। देख रहे हो, हमने कभी बचपन में ऐसी पार्टी नहीं करी। 500 रुपए की 20-20 रुपए की करी थी। पर इसको देखो जरा, तेरी का बेटा तू कब खिलाएगा? मेरी 1 हफ्ते बाद है। मैं उस दिन आ जाऊंगा, अभी होने मैं उस दिन चला जाऊंगा जिस दिन तू पार्टी देगा, ठीक है। इसके दोस्तों से मिलूंगा सारे, तो पता है कैसे लाला। पेट पहले घूमता है फिर चलता है। तो ऊपर है। चलो मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में। तबीयत मेरी अभी भी खराब है, बहुत गर्म हो रहा हूँ मैं। गाइस देख रहे हो, अब ये क्या है? ये ठंडा पानी की पट्टियाँ हो रही है। देखो बैठी मम्मी, और ये देखो पानी से खेल रहा है। मत कर यार कुछ भी भाई तू, इससे शायद आराम आ जाए। गर्म हो रहा हूँ बहुत ज़्यादा। हटाओ, थोड़ा ठंडा करो ना, पानी तो निचोड़ोगे निकले। आराम आ जाए शायद इससे, बताता हूँ आपको। देख रहा मेरी आँखें, अभी मैंने पट्टियाँ करी हैं, उससे भी कोई आराम नहीं आया। थर्मामीटर लगा के देखूंगा, अभी आने वाला है। ये देखो ये क्या कर रहा है भाई, क्या कर रहा है? ये मेरे पैर दबा रहा है, मेरे पैर बहुत ज़्यादा तेज दर्द कर रहे हैं। दबा दो भाई, बढ़िया मसाज करता है हमारा छोटू का घर चला जाऊंगा। इसके यहाँ दोस्ती आ रही है ना, तो वहाँ पार्टी शार्टी करता है इसलिए। गाइस मेरा ये आ चुका है थर्मोमीटर, जरा एक बार ऑन करके देख लेते हैं। देखते हैं, ऑन तो हो गया। जरा इस पे छींट मारते हैं, फिर करते हैं।
फीवर आया है 103.2। पड़ेगी डांट मोगू से बहुत ज़्यादा यार। आज है तबीयत वालों की खिचड़ी। ये खा रहे दाल मखनी चिड़ा चिड़ा कर, मेरी फेवरेट है। चलो मैं ये जल्दी से निपटा लेता वरना ठंडी हो जाएगी। दही और अचार नहीं ले सकता यार मैं यार। 1-2 बार पट्टी करूँगा। वो वैसे 103 फीवर है, मैंने आपको दिखाया है। बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो रही है, क्या ही बताऊँ। ये यहाँ पे बैठा है। आपसे मैं सुबह मिलता है, इसी के बाद आज इस व्लॉग मैं यहीं पेंड करता हूँ। अगर आपको व्लॉग अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। एंड अगर चैनल पर नहीं है तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।